अयोध्या में भी इसी तरीके से हजारों गरीब घर उजाड़े गए थे और उसका खामियाजा बीजेपी ने भुगता। अयोध्या से बीजेपी हार गई और उत्तर प्रदेश से बीजेपी साफ हो गई। जब आप गरीबों की, दलितों, पिछड़ों और जो असहाय लोग हैं उनकी बद्दुआएं लेंगे तो उससे आपको लाभ नहीं मिलेगा, हानि होगी। इसी तरीके से अगर आप मथुरा में वहां के जो लोग हैं, जो वहां सालों से रह रहे हैं, उनका आप घर उजाड़ोगे तो मथुरा से भी आप साफ हो जाओगे। पहले तो आप पूरब से गए, अब आप पश्चिम से भी जाओगे और इतनी बद्दुआएं लेकर हमें नहीं लगता गरीब आदमियों की बद्दुआएं लेकर बीजेपी चैन से शासन कर पाएगी।